क्या आप कभी ऐसी डरावनी आवाज सुनने की हिम्मत करेंगे जो रूह को कंपा दे? दोस्तों, आज हम आपको सुनाएंगे एक असली भूतिया आवाज जिसे सुनकर आपकी रूह कांप उठेगी। ये आवाज एक सुनसान इलाके में रिकॉर्ड की गई है, जहां लोग जाने से भी डरते हैं। कहते हैं वहां रात के समय अजीब अजीब सी परछाइयां दिखाई देती हैं और ये खौफनाक आवाजें सुनाई देती हैं। क्या ये सिर्फ हवा है या वाकई किसी आत्मा की पुकार? इस जगह के लोग कहते हैं ये आवाजें उस औरत की है जिसने यहाँ सालों पहले जान दी थी। तो दोस्तों, ये आवाज सुनने के बाद आप क्या सोचते हैं? क्या ये सचमुच आत्मा की आवाज है या सिर्फ हमारी कल्पना? अपने जवाब हमें कमेंट में जरूर बताएं और ऐसे ही डरावने किस्सों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।